हर महादेव, जय सोमनाथ महादेव। सो गाइज, अब प्लान ये है कि हम यहाँ से श्री सोमनाथ धाम के लिए निकल रहे हैं द्वारकाधीश से, और इस टाइम अप्रॉक्स 11:54 विच इज़ 12 PM नाउ। सो यहाँ से 230 किलोमीटर के अप्रॉक्स रास्ता है और 5 आवर्स की जर्नी रहेगी। सो वी आर एक्सपेक्टिंग अप्रोच टू रीच लाइक 5 PM देयर। हो सकता है कि कुछ टाइम एक्स्ट्रा भी लगे तो हम लोग वहाँ टाइम से पहुँचेंगे, विच इज़ लाइक 6 PM मैक्सिमम। लेकिन अपडेट हम देंगे, ट्रैफिक कैसा है, रोड्स कैसे हैं, कनेक्टिविटी कैसी है, तो ये सारी चीज़ें हम बताएंगे। बीच में पोरबंदर आएगा तो कोशिश करेंगे कि हम पोरबंदर भी कवर करें अगर हमारे पास टाइम रहा तो। बट अभी तो एक्सपेक्टेशन यही है कि शायद हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि हम आउट ऑफ टाइम रन कर रहे हैं। सो लेट्स सी, जैसे भी होगा अपडेट आता रहेगा। आप वीडियो देखते रहिए और हम आपको जल्द ही मिलेंगे। जय सोमनाथ धाम साथियों, अब आ गए हम जय सोमनाथ जी के धाम पे, और ये उनका मुख्य मंदिर द्वार है। और यहाँ से मात्र 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर के करीब मुख्य मंदिर है। और यहाँ से हम मंदिर की तरफ चलते हैं, आपको अंदर जाके भी अन्य चीज़ें और दर्शन कराएंगे। हर हर महादेव। साथियों, अब हम आ गए हैं श्री सोमनाथ धाम और अभी हम पार्किंग एरिया में हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हो, काफ़ी बड़ा पार्किंग एरिया है, काफ़ी स्पेस है और हम यहाँ पर गाड़ी पार्क कर दिए। आप देखेंगे जितने भी कार पार्किंग एरिया है सभी पे सोलर पैनल और शेड लगी हुई है ताकि गाड़ी गर्म ना हो। और आप देख सकते हो काफ़ी ह्यूज जगह है, पार्किंग स्पेस है यहाँ पर, तो आप आराम से गाड़ी पार्क कर सकते हो, इसके लिए कोई भी समस्या नहीं है। मेरे हिसाब से कैमरा नहीं ले जा पाएंगे अंदर, लेकिन हाँ, जहाँ तक कैमरा अलाउड होगा वहाँ तक कैमरा लेके जाएंगे और आपको बताएंगे क्या क्या सुविधाएं यहाँ पर है। और सबसे अच्छी सुविधा अभी तक तो यही रही कि यहाँ पर पार्किंग स्पेस काफ़ी है, आप आराम से गाड़ी पार्क कर सकते हैं। नॉमिनल फीस है, कोई ज़्यादा चार्ज भी नहीं है। हर हर महादेव भक्तों, हम लोग पहुँच चुके हैं सोमनाथ जी ज्योतिर्लिंग और अभी हम पार्किंग में और आगे बढ़ रहे हैं। लगभग यहाँ से 1 से 1.5 किलोमीटर आपको पैदल चलना होगा और बीच बीच में हम आपको जो है मार्केट का नज़ारा दिखाते रहेंगे। और उसके बाद अगर पॉसिबल हुआ, जहाँ तक भी फ़ोन ले जाना पॉसिबल होगा, वहाँ पर हम आपको पूरा विवरण देंगे वीडियो के माध्यम से। और ये लीजिए, भगवान शंकर के दर्शन कीजिए। हर हर महादेव महादेव। सो आप देख सकते हैं मंदिर के आसपास ये सारी दुकानें हैं और ठीक सामने मंदिर है। तो यदि आपको किसी प्रकार के कोई खिलौने इत्यादि आपको लेने हैं, मॉन्यूमेंट्स, जब आप घर वापस जाएं तो उनको यहाँ से ख़रीद सकते हैं। बीच चौराहे पे ये एक भगवा ध्वज लगाया हुआ है और इसी के जस्ट बराबर में सत्यनारायण भगवान का एक मंदिर है, आप भी दर्शन कर सकते हैं। और ये राइट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं समुद्र के लिए रास्ता कटा हुआ है, इस पे भी हम आपको लेके चलेंगे। तो मार्केट से होते हुए आप जब सीधे आगे की तरफ जाएंगे तो ठीक सामने मंदिर है। और यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी होती है तो पुलिस चेक पोस्ट भी वहीं पर है, तो वहीं से आप ये सारी चीज़ें जानकारियाँ ले सकते हैं। कैमरा ले जाना मना है, आप देख सकते हैं। तो अब हमें यहाँ कैमरा डिपॉजिट करना होगा। हम मंदिर के लिए अंदर जाएंगे, दर्शन करेंगे और दर्शन करने के बाद जो भी प्रक्रिया हमें वहाँ समझ में आई, बाहर आके हम आपको बताएंगे। फाइनली हमने दर्शन कर लिए हैं और अब हम आपको मंदिर के बारे में बताते हैं। ये ओशन व्यू एरिया है, यहाँ आप 5 रुपये की पर्ची कटाएंगे तो आप सत्यनारायण भगवान के मंदिर के ठीक पीछे से ही रास्ता जाता है और यहाँ से आप भगवान शंकर के मंदिर के दर्शन कर सकते हैं। बहुत ही भव्य और दिव्य दर्शन होते हैं, बड़ा ही आनंदमय समय है। मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप संध्याकालीन यहाँ आएँ और आप समुद्र किनारे का लुत्फ़ उठाएँ। और आप देख सकते हैं यहाँ बहुत ही लोग आए हुए हैं। कैमरा अलाउड है, तो
तो किसी भी प्रकार की वीडियोग्राफी या फोटोग्राफी आपको करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। सुबह के टाइम भी अगर आएंगे तो कर सकते हैं, लेकिन समुद्र किनारे होने के कारण काफ़ी धुंध रहती है तो वीडियो उतना साफ नहीं आएगा। हर हर महादेव शंभू। और अब हम भगवान शंकर के दर्शन कर चुके हैं। सागर के बैक साइड में है और यहाँ से भगवान शंकर के दर्शन कर रहे हैं। आप भी देख सकते हैं मंदिर बहुत ही सुंदर है और अंदर की व्यवस्थाएं बहुत अच्छी हैं। इतनी ज़्यादा कोई समस्या की बात नहीं है। आराम से 2 लाइनें हैं, एक लाइन महिलाओं के लिए, एक पुरुषों के लिए अलग से लाइन बनाई हुई है। आप सीधे दर्शन करेंगे। 100 रुपये की पर्ची अगर आप कटवाते हैं तो आपको गंगा जल मिलेगा, जिसके को आप शिव शंकर को समर्पित भी कर सकते हैं। तो आपको ऐसी सारी व्यवस्थाएं वहाँ पर उपलब्ध हैं। और शुभम आप भी बताएं कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा? बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। हर चीज़ वहाँ 12 ज्योतिर्लिंग के बारे में भी बताया गया है। उधर से सी लिंक, सी व्यू बहुत अच्छा है। आप लोग यहाँ मतलब हमारा मन ही नहीं कर रहा है यहाँ से जाने का। हमारा ऐसा मन कर रहा है कि हम यहीं रुक जाएं। और एक अच्छी बात ये और आपको जानकारी के लिए बताएं कि श्री सोमनाथ महादेव मंदिर जो है यह सर्वप्रथम ज्योतिर्लिंग में से एक है। बहुत अच्छा महसूस हो रहा है, जो कि मेरी कल्पना से परे है। लगभग 2 से 2.5 घंटे हमें यहाँ हो चुके हैं और अभी भी हमारा यहाँ से निकलने का मन नहीं कर रहा है। दोस्तों जैसा कि हमने कहा कि यहाँ से निकलने का बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है। 2 से 2.5 घंटे हो गए हैं। मंदिर प्रांगण के अंदर वीडियो लाइटिंग और कैमरा की सुविधाएं उपलब्ध नहीं है, इसलिए हम बिल्कुल नियर बाई साइड में आके छल की भी आवाज़ आ रही होगी और हम कंटिन्यूसली यहाँ घूम रहे हैं और हमें नहीं पता यहाँ पे हम और कितना समय लगाएंगे। सभी दोस्तों को नमस्कार। आज हम सोमनाथ मंदिर के बहुत ही सुंदर दर्शन करके आए हैं। हमने मंदिर में बहुत महत्वपूर्ण समय बिताया। हमने वहाँ मंत्र जाप किया, हमने दर्शन किया, हमने जल चढ़ाया। सो गाइज फाइनली इट्स टाइम टू गो बैक टू होम। हमें उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि उनको भी श्री सोमनाथ धाम के बारे में अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त हो। हर हर महादेव।